आपल्या जीवनातून जर भगवंत वजा झाले आपल्या जीवनातून भगवंत गेले तर जीवन व्यर्थ जस की हिंदी कलाकार सांगत असेल तर भाव चांगलेत म्हणून मला इथं सांगायला आवडलं

बोले मुझे मथुरा जाना है तो लौट के कब आओगे कन्हैया ये तो मुझे भी पता नहीं राधे मैं लौट के कब आऊंगा कन्हैया तुझे पता है मैं तेरे बगैर भोजन भी नहीं पाती तेरे बगैर मैं पानी भी नहीं पीती हूँ तू ना दिखाई दे तो मैं बेचैन हो जाती हूँ कन्हैया लौट के कब आएगा ये तो बता दे कन्हैया ने कई दी बात राधे मुझे तो पता नहीं मैं लौट के कब आऊंगा तो राधा चिल्ली यानी बोलाया लग देवा एक कन्हैया सभी गोकुलवासी तो कहते थे कि तू चले या है दिल चुरा के भाग जाता है तू किसी का नहीं होता है सभी गोकुलवासी कहते थे तू चले या है दिल चुरा के भाग जाता है तू किसी का नहीं होता फिर भी मैंने किसी की नहीं सुनी मैं तो तुझे दिल से प्रेम कर बैठी कन्हैया और तू कह रहा है कि तू लौट के कब आएगा ये तुझे भी पता नहीं है तो सुन कन्हैया हाँ इकड़ी हूं जा महाराज या इकड़ी हाँ बस बस का नहीं है, ये तो बता दे तो कन्हैया ने कह दिया राधे में लौट के कब आऊंगा तो ये मुझे भी पता नहीं तो राधा कहने लगी जो मैं तेरे ऊपर प्रेम करती हूँ कन्हैया कहने लगे राधे तू जो मेरे ऊपर प्रेम करती है ना तू तो बच्चों का खेल समझ के भूल जा राधा रोने लगी और कन्हैया से कहने लगी कन्हैया मेरे प्रेम को अगर बच्चों का खेल समझ के भूलने की बात करता है तो सुन कन्हैया अगर मेरे प्रेम को बच्चों का खेल समझ के भूलने की बात करता है ना तो सुन कन्हैया आने वाले जन्म में जन्म तू भी लेगा और जन्म मैं भी लूंगी आने वाले जन्म में जन्म तू भी लेगा और जन्म मैं भी लूंगी पर फर्क होगा कि नहीं कन्हैया उस जगह पे फर्क ये होगा कि तुझे राधा बनना है और कन्हैया मैं बनूंगी और यही जगह पे मैं तुझे कहूंगी कि राधे तू जो मेरे ऊपर प्रेम करती है ना वो बच्चों का खेल समझ के भूल जा तब तुम्हें पता चलेगा कन्हैया कि प्यार क्या होता है माजे राधा भाव संगत्या आय का क नयारी उ रे उ उे उ Yeah. Oh.

और सुनो भैया बनाते की Yeah. <laughs>